2 सोलर प्लेटें लगाएं और इस एसी को पूरा दिन फ्री चलाएं। जी भाई, ये 1 टन का डीसी इन्वर्टर विंडो एसी है जो आपकी 2 सोलर प्लेटों पे इजीली चल जाता है। इसको आप सारा दिन 2 सोलर प्लेटों पे फ्री चला सकते हैं। इसकी अगर फंक्शन की बात की जाए तो बहुत ही कमाल के फंक्शन दिए गए हैं। इसमें वाईफाई से ऑपरेट होने वाला मॉडल है। जी भाई, अगर किसी के पास सोलर ना हो तो बिजली पे इसका क्या खर्चा है? भाई बिजली पे ये सिर्फ और सिर्फ चेक कर सकते हैं आप, 2.5 एम्पेयर पे चल रहा है इस टाइम पे। 2.5 एम्पेयर का मतलब है आपका कि तकरीबन 500 550 वाट पे ये चलेगा। ये आपका 2 घंटे में 1 यूनिट कंज्यूम करेगा। आपके 14x14 14x15 रूम साइज के लिए जबरदस्त है। ये आप चेक कर सकते हैं, हमारे पास स्टॉक पहुंच चुका है, बिल्कुल फ्रेश कंडीशन है। जितने भी पीस आप चेक करेंगे कंडीशन आपको बिल्कुल 10x10 मिलेगी। तो जो भाई इस एसी को परचेज करना चाहते हैं, स्क्रीन पे आपको राब्ता नंबर शो हो रहा है, इस नंबर पे राब्ता करें, शॉप की लोकेशन लें या ऑनलाइन ऑर्डर बुक करवाएं।